नमस्कार दोस्तों, आज आपको किचन दिखा रहे हैं। देखिए किचन की लुक, ग्लॉसी मैका लगाई है इसके अंदर, शानदार लुक। अभी सफाई वगैरह करने वाली बाकी है। यहाँ पे चिमनी लगा दी ग्लैन कंपनी की, देखिए, और छत तक तैयार की है इसको। पुश तो ओपन सारे हैं पल्ले। नीचे टैंडम डाले हैं सभी में। ये आटा बॉक्स पेटी वाला,